ये है जी हाईलैंडर टोयोटा की 6 सिलेंडर, और इसमें जो ट्रांसमिशन है U240E 13 पिन का, बहुत ही रेयर है। और इसका जो है लोकल ऑयल फिल्टर लगा हुआ था, जिसकी वजह से वो हीट हो गया और इसके ट्रांसमिशन को ऑयल की सप्लाई नहीं मिली, जिसकी वजह से वो कमज़ोर हो गया। ये है जी वो लोकल ऑयल फ़िल्टर जो कि पहले डाला गया था, जो कि हीट बर्दाश्त नहीं कर पाया और टेढ़ा हो गया, और यहाँ से उसने गाड़ी ने फेर ली, ऑयल नहीं मिल पाया गाड़ी को, तो जिसकी वजह से गियर हो गया कमज़ोर। तो जब भी आप अपनी गाड़ी का काम करवाएं तो कोशिश करें कि उसमें जेन्युइन ही चीज़ लगवाएं, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनकी वजह से आपकी गाड़ी को बड़ा नुकसान हो सकता है।